Hello everybody, welcome to Law & More. This is Chandni Malhotra and in this video, I will discuss with you about CAG, which is called the Comptroller and Auditor General of India. Ab CAG kaun hai aur iska kya role hai hamare country mein? Isko samajhne ke liye sabse pehle, we should know that the post of CAG is mentioned under the Constitution of India. To agar kisi post ke baare mein hamare Bharat ke samvidhan mein mention kiya hua hai, so of course, it is very important and its role must also be very important in the country like India. So the Constitution of India says that there has to be a Comptroller and Auditor General of India for performing certain duties and functions which we'll just study now. तो इसके क्या importance है इसको समझने के लिए let's first come to the preamble of the constitution. अब preamble of the constitution में क्या mentioned है कि हमारे संविधान के क्या क्या objectives हैं, क्या क्या ideals हैं जो हम संविधान के अलग अलग provisions के through fulfill करना चाहते हैं, वो सब preamble में लिखा हुआ है. Preamble में there is one ideal which is called democracy, that India will have democratic form of government. अब democracy क्या होता है कि जितने भी लोग हैं उनके लिए सरकार काम कर रही है, उनके द्वारा चुनी गई है और उन्हीं की सरकार है. तो उस हिसाब से उसका अगर एक इंटरप्रिटेशन हम देखें तो जितना भी लोगों का पैसा जो कि सरकार वसूल कर रही है, जो हम कहते हैं कि भैया कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, संचित कोष से सारा पैसा जो है खर्च होता है, सब अलग अलग हमारे मिनिस्टर्स की सैलरीज जाती है और बाकी जो ग्रांट्स है स्टेट को वो दिए जा रहे हैं, तो वो क्या जो पैसा है वो सही तरीके से खर्च हो भी रहा है या नहीं हो रहा? क्या ये तो नहीं है कि हम बोल रहे हैं कि हमारे ये पर्टिकुलर पॉलिसी है, इसके में इतने लाखों करोड़ों का हमारा बजट है, लेकिन वो पैसा एक्चुअली कहीं और खर्च हो रहा है? यू नो इन इंडिया, यू नो वी हैव लॉट ऑफ करप्शन, लाखों करोड़ों के घोटाला स्कैम्स तो होते ही रहते हैं यहाँ पे. सो बेसिकली इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए सीएजी to be the supreme body which audits the account of union as well as states. It sees whether the money which has been allocated for a particular program or a scheme by the government, so whether it is being actually spent on it or maybe for some other thing, right? तो इन सब पैसे का खर्चा कैसे हो रहा है, चाहे वो यूनियन का हो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट्स का हो, उस चीज़ को सुपरवाइज करने के लिए, उस चीज़ को अकाउंटिंग स्टडी करने के लिए, उसका ऑडिट करने के लिए द बॉडी अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज कॉल्ड सी ए जी, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया. इसकी इंपॉर्टेंस आप बिल्कुल अंडरमाइन नहीं कर सकते. जितना एक डेमोक्रेसी में एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी इंपॉर्टेंट है, जितना यूपीएससी एक अच्छा होना चाहिए, एक इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ताकि हमारी कंट्री में जितने भी पब्लिक सर्विस में लोग काम कर रहे हैं वो दे आर अप टू द मार्क, उतना इंपॉर्टेंट सीएजी भी है कि भैया जो लोगों का पैसा है वो बर्बाद तो नहीं हो रहा. बिकॉज अगर हमारा पैसा ही ऐसे वेस्ट होगा, इफ द गवर्नमेंट इज जस्ट स्पेंडिंग मनी ऑन ए बी सी थिंग्स विच इज नॉट इवन इम्पॉर्टेंट, so you know the country cannot really progress. So the CAG's importance cannot be undermined in any country, especially when you claim to be a democracy like us. So this is about it. Next thing you should know is CAG का जो concept है वो unitary in nature, it is not federal. So for other things we are federal in nature. For instance, for the whole country we have Supreme Court and for different states we've got High Court. Similarly for legislature we've got Parliament for the whole of the country and then we've got state legislatures for different states. But for the purpose of accounting and for the purpose of auditing, हमारे पास अलग अलग bodies नहीं हैं. So CAG is only one body which does accounting and auditing for both the central government as well as the state government. अब ये accounting और auditing क्या होती है अभी मैं आपको आने वाले provisions में बताऊँगी. You just have to know that CAG works for the whole of the country. It's not that कि union के लिए अलग body है और states के लिए अलग body है. हाँ, इसमें कुछ changes ज़रूर आए हैं 1971 के बाद, which I will just discuss with you. So I hope now you know, you have a brief idea कि CAG क्या होता है and why it is important for us to know more about CAG. Now, if we come to the constitution and we read about different provisions, so there are different articles which talk about it. So it begins from article 148 till 151. So yeah, these are the major provisions which talk about CAG's appointment, its duties and powers. Uske alawa, we have Schedule 3 and Schedule 6 also of the Constitution, which talks about how the oath has to happen whenever a CAG is appointed. And जो ट्राइबल एरियाज़ है उसमें सी ए जी के ऑडिट की जो स्टेटमेंट होगी वो किस तरीके से जाएगी, तो वो स्केड्यूल 6 में दिया गया है. उसके अलावा आर्टिकल 279 इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. सो दीज आर द मेजर प्रोविजन्स दैट आई एम गोइंग टू बी डिस्कस विद यू फर्दर इन दिस वीडियो. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो द फर्स्ट वन इज़ आर्टिकल 148. इट सेज दैट फॉर द होल ऑफ द कंट्री देर विल बी वन सी ए जी टू बी अपॉइंटेड बाय द
by the president and that also by a warrant. अब ये वारंट क्या होता है, तो यूजुअली जितने भी बड़े बड़े पोस्ट्स की अपॉइंटमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, वो प्रेसिडेंट के नाम पे ही होते हैं. ठीक है, तो कुछ ऐसे पोस्ट्स हैं जिसमें प्रेसिडेंट जब अपॉइंट करता है तो वो बाय वारंट करता है. वारंट का मतलब इज बेसिकली एन अपॉइंटमेंट लेटर, जो बेसिकली जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट्स हैं उसमें प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंटमेंट जो है वो बाय वारंट किया जाता है, और जो बाकी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट्स हैं उसमें प्रेसिडेंट का अपॉइंटमेंट जनरली किया जाता है. तो जैसे सुप्रीम कोर्ट जजेस का अपॉइंटमेंट है, हाई कोर्ट जजेस का अपॉइंटमेंट है, सिमिलरली सी जी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया का जो अपॉइंटमेंट है ये बाय वारंट किया जाता है. लेकिन अगर हम बाकी अपॉइंटमेंट देखें, फॉर एग्जांपल से अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया और मे बी द इलेक्शन कमीशन वन, तो उसमें जो है बाय वारंट नहीं किया जाता, दैट्स अ नॉर्मल अपॉइंटमेंट मेड बाय द प्रेसिडेंट. सो व्हाट वी हैव लर्नड इज दैट द अपॉइंटमेंट ऑफ सीएजी इज डन बाय द प्रेसिडेंट बाय वारंट अंडर आर्टिकल 148 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. अब जब उसका अपॉइंटमेंट होता है तो जो उसको ओथ दिलवाई जाती है सीएजी को, वो भी प्रेसिडेंट ही दिलवाता है. और जो ओथ है वो उसमें क्या ओथ ली जाएगी, दैट इज गिवन अंडर स्केड्यूल 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. तो जस्ट लाइक जैसे सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस ओथ लेते हैं दैट दे विल बियर देयर एलिजियंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, सिमिलरली सीएजी भी सेम ही ओथ लेता है दैट ही विल बियर ट्रूथ एंड एलिजियंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. ठीक है, अभी जो इसमें एक थोड़ा सा झोल है इसको हम समझते हैं. जैसे हम बोल रहे हैं कि जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है इसका अपॉइंटमेंट जो है प्रेसिडेंट करेगा. अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 74 में ये भी लिखा हुआ है कि जो प्रेसिडेंट है वो जो भी काम करेगा ही विल डू इट एज पर द एड एंड एडवाइस ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स विच इज हेडेड बाय द प्राइम मिनिस्टर. तो राष्ट्रपति वही करेगा जो कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिसका हेड पीएम होता है, जो उसको एडवाइस करेगा, उसके अगेंस्ट जाके प्रेसिडेंट कुछ नहीं कर सकता. तो बेसिकली देखा जाए तो जो सीएजी का अपॉइंटमेंट वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस द्वारा ही किया जा रहा है. अब जब सीएजी का अपॉइंटमेंट हो जाता है तो सीएजी ऑडिट क्या करता है, सीएजी बेसिकली वही ऑडिट करता है जो खर्चे इन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने करे हैं. सो डोंट यू थिंक देयर इज सम क्लैश इन टर्म्स ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस. इट मीन्स आई नो दैट माय अपॉइंटमेंट इज बेस्ड ऑन दीज वेरी पीपल एंड वंस आई एम अपॉइंटेड आई हैव टू ऑडिट देयर अकाउंट्स, देयर एक्सपेंसेस. सो इट डज रेज दोज क्वेश्चंस ऑफ बायसनेस व्हिच नीड्स टू बी डेल्ट विद. सो जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस का भी अपॉइंटमेंट ऐसे क्वेश्चन में आया, सिमिलरली सीएजी का अपॉइंटमेंट भी ऐसे क्वेश्चन में काफी बार आया है, बट टिल नाउ नथिंग हैज बीन चेंज्ड. तो इवन बीजेपी के जो वेटरन लीडर हैं आडवाणी जी, उन्होंने बहुत साल पहले रेकमेंड भी किया था कि जैसे सुप्रीम कोर्ट जजेस के अपॉइंटमेंट के लिए वी हैव अ कलीजियम सिस्टम, सिमिलरली फॉर सीएजी अपॉइंटमेंट ऑल्सो एक कलीजियम होना चाहिए जिसमें वी शुड हैव पीपल कमिंग इन फ्रॉम डिफरेंट walks of life. It should have members from the opposition, from the ruling party, from the judiciary, from public. तो ये सब लोग मिलकर अगर सी ए जी की नियुक्ति करेंगे तो वो ज़्यादा fair and ज़्यादा just हो सकता है, which is needed in the democracy. Instead of just appointing a CAG, you know, by the president and the president is doing whatever the COM, the Council of Minister has advice. So it does pretty much raise the eyebrows as far as the appointments fairness is concerned, but then that's how it is even for now. अब नेक्स्ट इज ड्यूरेशन. जो सी ए जी का अपॉइंटमेंट है वो कितने साल तक के लिए हुआ है, तो इसके लिए भी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है साइलेंट है. सो इसके लिए जहाँ जहाँ पे सी ए जी के पावर्स, ड्यूटीज, फंक्शन, सैलरी के लिए संविधान साइलेंट है, वहाँ वहाँ पे पार्लियामेंट अपना लॉ बना चुका है. अब वो कौन सा लॉ है जो कि पार्लियामेंट बना चुका है, सो द नेम ऑफ द लॉ इज सी ए जी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल इन द ब्रैकेट पावर्स, ड्यूटीज एंड सर्विस कंडीशंस एक्ट ऑफ 1971. तो ये वाली जो लेजिस्लेशन है ऑलरेडी पार्लियामेंट ने पास कर दी थी और इसमें लिखा हुआ है कि जो सी ए जी का अपॉइंटमेंट है वो 6 साल के लिए होगा. ठीक है, सो मोस्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट्स जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे वो 5 साल के लिए हैं, लेकिन जो सी ए जी है उसका कार्यकाल 6 वर्षों का होगा और 65 years ऑफ एज विच एवर इज अर्लियर. मतलब अगर वो पहले 65 साल के हो जाते हैं, 6 साल अभी तक पूरे नहीं हुए, डजेंट मैटर, उनका कार्यकाल खत्म हो गया. तो 65 years इज द मैक्सिमम एज अप टू विच एनी पर्सन कैन होल्ड द ऑफिस ऑफ सीएजी. ठीक है, लेकिन मान लो जब उनका अपॉइंटमेंट हुआ वो 58 years के थे, तो जब तक वो 6 साल के नहीं हो जाएंगे, 64 years के नहीं होंगे, ही विल होल्ड द ऑफिस. लेकिन अगर उनका अपॉइंटमेंट हुआ व्हेन ही इज ऑलरेडी 63, तो 65 years के जैसे ही वो पूरे हो गए उनका कार्यकाल खत्म हो गया, बिकॉज ही के नॉट होल्ड ऑफिस बियॉन्ड 65. सो इट इज़ द मीनिंग ऑफ विच एवर इज अर्लियर. तो हमने ये समझ लिया उसका अपॉइंटमेंट कौन करेगा और उसकी ड्यूरेशन क्या होगी. नेक्स्ट इज सैलरीज एंड अदर सर्विस ऑफ कंडीशन. तो उनकी सैलरी कितनी होगी, दैट इज ऑल्सो नॉट मैंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. तो इसके प्रोविजन्स भी जो है 1971 एक्ट के हिसाब से ही माने जाएंगे, सेम अलाउंसेस.
which is all given under the 1971 Act. इन सब के अलावा सी ए जी के बारे में वॉट वी शुड नो इज इसका रिमूवल कैसे होता है. तो जैसे मैंने आपको बताया कि इनकी ओथ जो है वो भी सेम है जैसे सुप्रीम कोर्ट जजेस की होती है, सिमिलरली इनका जो रिमूवल है दैट इज ऑल्सो एज पर द सुप्रीम कोर्ट जजेस रिमूवल्स प्रोविजन्स. तो जिन ग्राउंड्स के बेसिस पे हम सुप्रीम कोर्ट के जजेस को उनके पोस्ट से बिफोर रिटायरमेंट हटा सकते हैं, उन्हीं ग्राउंड पे हम सी ए जी को भी उनके कार्यकाल की अवधि समाप्त होने से पहले हटा सकते हैं. अब वो कौन से दो ग्राउंड्स हैं? तो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 124 के क्लॉज 4 में मेंशन है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को आपको उनकी पोस्ट से हटाने के लिए देयर आर ओनली टू ग्राउंड्स. सो वन इज देयर इज प्रूव्ड मिसबिहेवियर. तो अगर प्रूव किया है कर दिया गया ऑलरेडी दैट ही इज मिसबिहेव्ड वाइल इन द ऑफिशियल कैपेसिटी, दैट इज वन ग्राउंड. सेकेंड इज इनकैपेसिटी. सो यू नो ही इज incapacitated not to hold his office. This incapacity could be physical, mental, of such nature ki bhaiya wo apna you know post ko nahi sambhal sakte, he cannot really continue with the work. So these are the two grounds on the basis of which even the CAG can be removed from his post. Aur same procedure hai. Procedure kya hota hai jab Supreme Court ke judges ko hum hatate hain, ki aap uska jo प्रस्तावना है आप वो किसी भी हाउस में पहले रख सकते हो, पहले लोकसभा में भी रख सकते हो, राज्यसभा में भी रख सकते हो. अगर आप पहले लोकसभा में भी प्रपोजल रखते हो तो कम से कम 100 मेंबर्स होने चाहिए, अगर आप राज्यसभा में रखते हो तो कम से कम 50 मेंबर्स होने चाहिए. सो एग्जैक्टली इट इज़ द सेम एज इट इज़ एप्लीकेबल फॉर द सुप्रीम कोर्ट जजेस. उसके अलावा यू शुड नो इज अबाउट ऑफिस ऑफ प्रॉफिट. एक बार देखो इस कॉन्स्टिट्यूशन में ये तो नहीं लिखा कि उनकी सैलरी कितनी होगी या उन्हें कैसे यू नो क्या क्या उनको अलाउंसेस मिलेगी, लेकिन संविधान में ये ज़रूर लिखा है कि एक बार अगर आपने उनको अपॉइंट कर दिया तो आप उनकी सैलरी और उनकी कंडीशंस ऑफ सर्विस को चेंज कर सकते हो, लेकिन ऐसे चेंज नहीं कर सकते कि वो चीज़ें उनके लिए हानिकारक हो जाए. तो ऑफकोर्स आज आपने मुझे अपॉइंट किया, मेरी सैलरी से 50,000 है पर मंथ, तो आप मेरे अपॉइंटमेंट के बाद आप मेरी सैलरी को बढ़ा सकते हो बिकॉज इट्स नॉट गोइंग टू माई प्रेजुडिस, बट यू कैन नॉट रिड्यूस इट क्योंकि अब वो मेरे लिए हानिकारक है. सो वॉट इज गोइंग टू बी द सैलरी, वॉट आर द कंडीशन ऑफ सर्विस, इट इज़ ऑल मैंशन इन 1971 एक्ट एज लेजिस्लेटेड बाय द पार्लियामेंट. बट कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली सेज दैट एनी चेंज इन माई सैलरी अलाउंस और माई कंडीशन of service cannot be done in so far as it is acting prejudicial to my interest. So mere against ab aap kuch nahi kar sakte. Ha, mere favor ke liye agar aap kuch change karte, that's more than welcome. You can actually do it. Constitution mein ye bhi likha hua hai ki CAG ek bar agar retire ho jate hain, right, to uske baad wo koi office of profit ko hold nahi kar sakte. Why? Because you know if today you are acting as CAG, so you know exactly about the government's expenditure. Aapko pata hai ki kaun si sarkar ne, kaun si ministry ne kya ghapla kiya, kitne paise खर्च किया, एंड इट्स ऑल वेरी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन. तो अगर एक बार आपका अगर वहाँ पे अवधि समाप्त हो गई, उसके बाद से यू नो यू बिकम अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और मे बी यू गेट इनटू एनी और द एनी अदर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट इन द गवर्नमेंट, तो एक लाइकलीहुड है कि भैया कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ की वहाँ लीक हो जाएगी. तो यू नो इस तरीके से अगर एक सेपरेशन ऑफ पावर्स मेंटेन नहीं होता, इट इज़ नॉट वेरी गुड फॉर डेमोक्रेसी. तो अगर आप एक बार आप सी ए जी बन गए और सी ए जी का आपने कार्यकाल समाप्त कर लिया, तो आप गवर्नमेंट के किसी और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में नियुक्त नहीं किए जा सकते. ठीक है, अब इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट एक्चुअली क्या होता है. इसके लिए सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी जजमेंट्स है. इसमें मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी. देयर वाज वन सी ए जी, उनका नाम था, ही वाज मिस्टर टी एन चतुर्वेदी. ठीक है, तो जब उनका सी ए जी का कार्यकाल खत्म हो गया था, उसके बाद ही वॉज अपॉइंटेड एज द राज्यपाल, एज अ गवर्नर. तो वो कोर्ट में चैलेंज भी हुआ था, बट यही हेल्ड किया गया था कि जो राज्यपाल का जो पोस्ट है वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं है. तो अगर आप एक सी ए जी का कार्यकाल पूरा करने के बाद अगर आप बाद में एक राज्यपाल की नियुक्ति आपकी होती है, सो दैट इज़ परफेक्टली वैलिड. ठीक है, उसके लिए संविधान में कोई बात नहीं है बिकॉज दैट इज़ नॉट कॉल्ड द ऑफिस ऑफ प्रॉफिट. सिमिलरली यू नो कुछ बाकी भी ऑफिसेज है जिनको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं माना जाता, प्रेसिडेंट का हो गया, वाइस प्रेसिडेंट का हो गया, गवर्नर का हो गया, तो आप सी ए जी के बाद आप इन पोस्ट को ग्रहण कर सकते हो. सो देयर इज़ नो कॉन्स्टिट्यूशनल बार अबाउट इट. अब हम आते हैं आर्टिकल 149 में. वेरी इंपॉर्टेंट कि भैया ये जो सी ए जी है ये करता क्या है, वट इज़ द एक्चुअल वर्क. तो अगर हम 1950 से 1976 तक का देखें, 1976 की इंपॉर्टेंस क्या है, 44th अमेंडमेंट विच वॉज लाइक अ मेजर अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन जो 1976 में हुई थी. तो 1950 में जो संविधान का प्रोविजन था आर्टिकल 149, उसमें ये लिखा था कि सी ए जी के दो काम हैं. पहला उसका काम है अकाउंटिंग करना, दूसरा उसका काम है ऑडिटिंग करना. अब इनका थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस समझते हैं. अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का हिसाब रखना. ठीक है, दैट्स कॉल्ड अकाउंटिंग. ऑडिटिंग का मतलब ये होता है कि जो भी खर्चा किया गया,
क्या वो उस हिसाब से किया गया जिस तरीके से प्रपोज किया गया था? तो अगर आपने बोला कि इतना पैसा आपको इस पॉलिसी के लिए चाहिए, इतना पैसा आपको इस प्रोग्राम के लिए चाहिए, तो क्या आपने वो पैसा अपने ऑब्जेक्ट्स को फुलफिल करने के लिए किया? क्या जितना आपने बोला था कि इतना पैसा उसमें लगेगा, कहीं उससे ज़्यादा खर्चा तो नहीं किया? अगर उससे कम खर्चा किया तो वो पैसा कहाँ है? तो ऑडिटिंग इज़ बेसिकली वेदर द एक्सपेंडिचर वॉज डन एज इट वॉज put forth initially or it has been done in some other way. So basically to find out the lacunes in the expenditure, that is the work of auditing. ठीक है, तो 1950 से जो CAG है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भी और स्टेट गवर्नमेंट्स के लिए भी दोनों काम कर रहा था. कौन सा? अकाउंटिंग, उसका हिसाब किताब भी रखना, फिर उसकी ऑडिटिंग भी कर रहा था. ठीक है, लेकिन बाद में 1970s में बहुत सारी स्टेट्स ने इस चीज़ को क्वेश्चन किया. नॉट जस्ट द स्टेट्स, बहुत सारे बाकी भी रिफॉर्म्स आए, बहुत सारे रिपोर्ट्स आए जिसमें ये बोला गया कि दिस इज़ ऑल्सो रॉन्ग कि आप एक ही बॉडी को CAG को ही दोनों काम दे रहे हो. इससे जो है काम फेयर नहीं होगा. मतलब वही हिसाब किताब रख रहा है, फिर वही बता रहा है कि भैया इस हिसाब किताब में ये सब चीज़ों की कमी है. तो यू नो इट्स अगेन देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट विच इज़ हैपनिंग. तो जब इस चीज़ पे यूनियन गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट से डिस्कशन किया तो स्टेट गवर्नमेंट ने तो भैया अपने हाथ खड़े कर लिए. उन्होंने बोला कि भैया हम अकाउंटिंग के लिए और ऑडिटिंग के लिए दो अलग बॉडीज को अफोर्ड नहीं कर सकते, आपको करना है तो आप कर दो. तो यूनियन गवर्नमेंट ने तो अग्री किया कि भैया हमारी अकाउंटिंग और ऑडिटिंग अब से दो अलग बॉडीज करेंगी, लेकिन जो स्टेट्स हैं उसके लिए अगर आपको एक CAG से ही दोनों काम कराने हैं तो आप करा लो. तो 1976 में 44th अमेंडमेंट के बाद क्या रिजल्ट आया कि जो CAG है वो यूनियन गवर्नमेंट के लिए वो सिर्फ ऑडिटिंग करता है और स्टेट गवर्नमेंट्स के लिए वो दोनों काम करता है, अकाउंटिंग भी करता है ऑडिटिंग भी करता है. आई होप इट्स क्लियर. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन विच कम्स अप हियर इज, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अब अकाउंटिंग कौन करता है? राइट, सो येस इट्स अ गुड क्वेश्चन. सो द आंसर इज CGA, नॉट CAG, CGA. CGA की फुल फॉर्म क्या है? कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट. सो बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं. सो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर. ठीक है, उसी में CGA का ऑफिस है. तो ये CGA का ऑफिस जो है एक ही काम करता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे अकाउंट्स की अकाउंटिंग करना. ठीक है, और उसकी ऑडिटिंग कौन करता है? CAG. और स्टेट्स की अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग दोनों कौन करता है? CAG. आई होप देर इज़ नो कन्फ्यूजन हियर. सो दिस इज़ अबाउट द चेंज विच वॉज मेड इन 1976. नाउ नेक्स्ट इज आर्टिकल 150. तो 150 एक काम और बताता है. अभी तक हमने देख लिया कि CAG क्या काम करता है, अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग. इसके अलावा एक और काम करता है आर्टिकल 150 में CAG. CAG क्या करता है कि जितने भी अकाउंट्स जो कि मेंटेन कर रहे हैं अलग अलग सब स्टेट्स की, जो अकाउंटिंग कर रहा है और जो ऑडिट कर रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्टेट्स की, उसको किस फॉर्म में मेंटेन किया जाएगा. तो वो जो भी फॉर्म होगी ये प्रेसिडेंट को बताएगा और प्रेसिडेंट उसको अप्रूव कर देगा. सो द फॉर्म ऑफ अकाउंट इज ऑल्सो बींग डिसाइडेड बाय द CAG फॉर बोथ द सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट. दिस इज आर्टिकल 150. आर्टिकल 151 इट टॉक्स अबाउट द रिपोर्ट ऑफ CAG. तो CAG ने जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑडिट किया उसकी रिपोर्ट, और जो CAG ने अलग अलग स्टेट्स का अकाउंटिंग किया और ऑडिटिंग किया उसकी रिपोर्ट, वो क्या करेगा? जो यूनियन गवर्नमेंट है उसकी रिपोर्ट जो है वो प्रेसिडेंट को दे देगा, और जो अलग अलग स्टेट्स की जो रिपोर्ट है उसकी रिपोर्ट वो उस स्टेट के गवर्नर को दे देगा. प्रेसिडेंट क्या करेगा? उस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में रखेगा, और जो गवर्नर्स है वो क्या करेंगे? स्टेट असेंबलीज में उसको रखेंगे. सिंपल प्रोसीजर. यूनियन की रिपोर्ट जो है वो प्रेसिडेंट को देगा CAG, स्टेट्स की जो रिपोर्ट है वो गवर्नर्स को देगा. प्रेसिडेंट क्या करेगा उस रिपोर्ट का? पार्लियामेंट में उसको प्रस्तावित करवाएगा, और जो गवर्नर्स हैं उस रिपोर्ट को अलग अलग स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में रखवाएंगे. ठीक है, सो दीज आर द प्रोविजंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया फ्रॉम आर्टिकल 148 टू 151. अपार्ट फ्रॉम दिस व्हाट यू शुड नो इज, अब ये जो रिपोर्ट्स हैं ये चली तो गई हैं हाउस ऑफ पार्लियामेंट में और लेजिस्लेटिव असेंबली में. कॉन्स्टिट्यूशन में इसके बाद का प्रोसीजर नहीं दिया गया, वो 1971 एक्ट में दिया गया. उस एक्ट में ये लिखा हुआ है कि ये जो रिपोर्ट है CAG की, उसको फर्दर पार्लियामेंट में एक कमेटी है, उस कमेटी का नाम है PAC, दैट्स कॉल्ड पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, वो उसको स्क्रूटिनाइज करेगी. ठीक है, अभी जो कमेटी होती है इसमें 22 मेंबर होते हैं, 15 मेंबर इसमें लोकसभा से होते हैं, 7 मेंबर इसमें राज्यसभा से होते हैं. अब ये जो ऑडिटिंग की जो रिपोर्ट CAG ने भेजी है उसको स्क्रूटिनाइज करेंगे. ठीक है, और ये जो PAC के जो मेंबर्स हैं और जो CAG है, आपको पता होना चाहिए इनके बीच में बहुत अच्छी दोस्ती होती है. सो इट्स लाइक अ रिलेशनशिप ऑफ, इसके लिए वर्ड्स हैं, सो दे आर लाइक फ्रेंड्स, फिलोसोफर एंड गाइड टू ईच अदर. राइट, सो दैट्स हाउ दे स्क्रूटिनाइज एंड देन दे डिस्कस अबाउट.
So basically, CAG and PAC ke members, they are like friends and guides to each other. So whenever there's any confusion, they both just sit like friends and then sort it out. Because CAG, of course, it's the supreme body for auditing. So in case there's a confusion, you cannot really go to the court and challenge it. So they just scrutinize it. And in case of any doubt, they just question it to the CAG and then they just solve it. So it's like a mutual understanding. And apart from this, there's one more provision in the constitution regarding CAG, though not directly, but then you should know that's Article 279. It just says ki financial year mein consolidated fund of India mein se jo bhi kharcha ho raha hai, theek hai, uske jo bhi net proceeds hai, uske calculation ki report jo hai, jo CAG batayega, wahi final mani jayegi, theek hai? To jitne bhi net proceeds ki calculation hoti hai by the end of any financial year, so that report one has to be basically given by CAG, and that report is final in itself. What you should know also is that the first CAG of this country after we attained independence was, does anyone know his name? Yes, so this guy was called Narhari Rao, and the present CAG in India is Mr. Rajiv Maharishi, and he was appointed in the year 2017. And he is the 13th Comptroller and Auditor General of India. I hope you like this video. In case you have any suggestions or maybe any other topic you want me to make a video upon, you can just drop that in the comment section. And if you liked it, you can just hit on the like button. And if you think that you can share it with your friends, kindly do that. And if you really want to subscribe to my channel, please, please, please do that. Okay, bye-bye. Take care.